आपने इससे पहले ऐसा सनकी इंसान शायद ही देखा हो। इसने तो आज अंधेर ही कर दिया। इसने सबसे पहले अपनी मिनी कार को काटता है, फिर उसी साइज का डस्टबिन को काटता है। दरअसल ये ऐसा इसलिए कर रहा है, इसके बेटे ने इससे कहा कि पापा मुझे डस्टबिन की बनी हुई नाव चाहिए। अपने बेटे की जिद पूरी करने के लिए इसने अपनी महंगी गाड़ी को बर्बाद कर दिया। सिर्फ नाव बनाने के चक्कर में ये अपने टैलेंट से उसके लिए एक प्यारी सी नाव बनाने लगता है। दोस्तों, ये ऐसी नाव बनाकर तैयार करेगा जिसे देखकर आप तो पक्का हैरान होने वाले हो। उसे देखने से पहले तुम कितना भी कमा लेना पर कभी उस बाप के पसीने का कर्ज कभी नहीं उतार पाओगे। उस बाप के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये वाला इमोजी भर देना। और ये क्या, इसने तो डस्टबिन की इतनी प्यारी नाव बनाकर तैयार कर दी।